And Vakas Raja. And I'm Fehmi Dariaz. Yeah. Okay. With the moderator, Taimur Shahid, who is a translator, poet, and academic. His poetry featured most recently in Vellum, and his works have appeared in other outlets, including Annals of Urdu Studies. Currently teaching South Asian literature at LAMS. Yes, Taimur. Assalamu alaikum, everyone. Let me start with the introductions. On the leftmost, we have Masood Ashar Saab. He is a leading Urdu writer and journalist and is one of the most important contemporary Urdu voices. He has published 3 collections of short stories as well as critical essays, reminiscences, and translations from Hindi and English into Urdu. He's a member of the Pakistan Academy of Letters. He was awarded the Pride of Performance by the government of Pakistan. He is currently associated with Mashal, a non-profit publishing organization. Then, to my left, we have Waqas Khwaja Saab. Waqas Khwaja is a professor of English at Agnes Scott College, where he teaches post-colonial literature, British Romanticism, Victorian poetry and fiction, and creative writing. He has published several collections of poetry, including No One Waits for the Train, Maryam's Lament and Other Poems, and 6 Geese from a Tomb at Meedam, a literary travelogue, Writers and Landscapes, and edited a number of anthologies of Pakistani literature in translation. He was translation editor for Modern Poetry of Pakistan, showcasing the work of 44 poets from 7 of Pakistan's native language traditions. He also guest edited a special issue on Pakistan for the Journal of Commonwealth and Postcolonial Studies. He has translated Pakistani poetry and fiction from Urdu, Punjabi, and Seraiki into English, and published scholarly articles on writers from a variety of linguistic and cultural traditions, and on subjects as wide-ranging as literature and economics, history, culture, and politics. A special issue on Pakistani poetry that he guest edited for Atlanta Review was released in spring 2014. On my right is Fehmida Riaz Saiba. She needs no introduction, but I will introduce her in the proper manner. Fehmida Riaz is counted among the front rank of Pakistani writers and poets in Urdu. Respected and admired for her originality, her aesthetic excellence, and her candor, she has opened new vistas in Urdu literature. Her first collection of verse was Patthar Ki Zuban. Since then, she has published numerous collections of poetry and prose, fiction and non-fiction. Her work is generally noted for its emotionally charged references to social and political injustice. She has been a prominent feminist voice in Pakistan, where her poems directly and insidiously attack the foundations of male dominance. Riaz's translation of Jalaluddin Rumi's Masnavi from Persian to Urdu and the poems of Shah Abdul Latif Bhatai and Sheikh Hayaz from Sindhi to Urdu have been widely acclaimed. She received the Himmat Hellman Award by Human Rights Watch, New York in 1997, and the Pride of Performance from the Government of Pakistan in 2010. She lives in Karachi and has 3 children. And to the rightmost, we have Anwar Ahmed Sahab. And Professor Anwar Ahmed is a senior academic based at Sialkot. He earned his doctorate in Urdu Literature and Linguistics from Bahauddin Zakaria University, Multan, with a dissertation titled Urdu Short Story in its Socio-Political Perspective. During his career, he has served at various institutions including Bahauddin Zakaria University, Ankara University, and Research Institute of World Languages, Osaka, Japan. He served as the Dean, Faculty of Languages at both Bahauddin Zakaria University, Multan, and Government College, University, Faisalabad. Dr. Ahmed is the author of 19 books on Urdu literature and has published 92 research papers in different national and international literary journals. Presently, he is serving as the Director General at the Sialkot campus of University of Gujarat. First of all, I think since Masood Saab has to go to his book launch in half an hour, I think we'll start with you. A general question that arises when we think of translation, ke tarjuma hai kya? What is translation? I mean, this question I would like to ask everybody who is a translator here. Ke what do you think is translation? Kya hai tarjuma? Translation ke silsile mein aapko ek bata dun, ek waqia, balki aap sabko malum hona chahiye. Pichle saal 2013 mein England mein ek kitab chhapi hai, uska naam hai Multiples. ये एक साहब हैं एडम थर्वेल, उन्होंने वो किताब की है और उसमें उन्होंने एक खेल खेला है. वो खेल ये है कि किसी एक जबान का
कहानी कोई शॉर्ट स्टोरी ली और उसको दो आदमियों को इंग्लिश में कहा कि तुम ट्रांसलेट करो, किसी से कहा कि किसी और जबान में करो, किसी से कहा किसी और जबान में, फ्रेंच में करो, इटालियन में करो, उसको करो, उसके बाद उसको दोबारा ओरिजिनल में ट्रांसलेट करो, तो उसकी क्या शक्ल बनेगी, या उन्होंने ये दिखाया है तो वो अजीबोगरीब शक्ल बनी है। अच्छा, उसमें मतलब ये वो इत्तेफाक से वो किताब मेरे पास है, मैंने पढ़ी, उसमें हमारे बड़े रेडी स्मिथ वगैरह जो नई बड़ी मशहूर लिखने वाली हैं, नावल नगार हैं, उन्होंने एक का तर्ज उसे एक जापानी शॉर्ट स्टोरी है और वो पुरानी कोई शॉर्ट स्टोरी है, उसका उन्होंने तर्जमा किया है, किसी और ने भी तर्जमा किया है। अजीब बात यह है कि ओपनिंग दोनों की मुख्तलिफ है। अब मुझे नहीं पता कि जापानीज में क्या लिखा होगा, उन्होंने जाहिर है कहीं से देख के पढ़ा होगा कि मुख्तलिफ है, लेकिन सबसे ज़्यादा बड़ा जो अजीब व गरीब तमाशा किया है वो हमारे अपने नदीम असलम ने किया है। नदीम असलम साहब से कहा गया कि वो इसका उर्दू में तर्जमा करें, ये जाहिर है कि उन्होंने इंग्लिश से किया होगा, ओरिजिनल जापानी से नहीं किया होगा। उन्होंने ये किया कि वो कहानी बिल्कुल ही बदल दी, वो कहानी पाकिस्तान में आ गई, पूरा माहौल न जापानी रहा न कुछ रहा, वो पूरा वो पाकिस्तान आ गया, उसमें ज़ियाउल हक भी आ गया, उसमें सेंसरशिप भी आ गया, उसमें हमारी जो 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 ये दहशतगर्दी है वो भी आ गई। अब इसकी क्या कहाँ तक इजाज़त दी जा सकती, ये अजीब व गरीब बात है। वो इत्तेफाक से नदीम असलम साहब मुझे मिले नहीं, वरना मैं उनसे पूछता कि भाई आपको किसने इजाज़त दी है कि ये आप उसके कहानी। तो ट्रांसलेशन का मतलब अब मुख्तलिफ ख्याल आते हैं ट्रांसलेशन के सिलसिले में। एक तो ये कुछ लोग ये हैं कि वो बिल्कुल लिटरल ट्रांसलेशन होना चाहिए, दूसरे लोग ये कहते हैं कि नहीं, ऐसा ट्रांसलेशन होना चाहिए जो कि उसके करीब हो, उससे अलहदा न जाए। लेकिन आप भी सब भी उससे, बल्कि आप तो बहुत ज़्यादा इसके करीब हैं। सबसे मुश्किल काम ट्रांसलेट करना पोइट्री का है, जो हो ही नहीं सकती, तकरीबन किसी जबान की पोइट्री ट्रांसलेट नहीं हो सकती। अब मुझे एक बात और याद आ गई, आप भी जानते हैं बेदार बख्त को, बेदार बख्त ने किशोर नाहिद के नज़मी भी तर्जमा की अंग्रेज़ी में, उन्होंने एक मजमून लिखा है बहुत अच्छा, इसी फैज़ साहब वगैरह के सिलसिले में बात की है, और बड़ी अजीब सी बात है, उन्होंने नियोमी लेजर्ड ने जो तर्जमा किया है उसमें से उसका एक हिस्सा निकाला है, वो जो है कुछ इश्क किया कुछ काम किया, तो नियोमी ने कुछ इश्क किया का तर्जमा किया है मेड लव। अब ये इंतहाई बेहूदा बात है और फैज साहब ने भी इसको नहीं देखा यदि किसी ने भी इसको नहीं देखा कि ये फैज साहब ऐसी बातें कर रहे, तो तर्जमे में बड़े बड़े मसहरेपन और बड़ी बड़ी अजीब व गरीब बातें होती रही हैं। लेकिन ये कि अच्छा, जिस तरह के नज़म का तर्जमा नहीं हो सकता, मेरा ख्याल ये है कि फिक्शन का तर्जमा इंतहाई मुश्किल काम है, इसलिए कि हर लिखने वाला जो है उसका एक अपना स्टाइल होता है, वो जो कुछ लिखता है, बल्कि आप जो लिखने वाले जानते हैं हर लफ्ज़ के कई शेड होते हैं। अब लिखने वाला किस शेड को कहाँ किस तरह इस्तेमाल कर रहा है, तो जो ट्रांसलेशन करने वाला है वो उस तक पहुँचता है नहीं पहुँचता है, ये बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन लोगों ने किया है और बहुत अच्छा तर्जमा किया है, मसलन मार्केज़ का आजकल किस्सा हो रहा है, मार्केज़ ने खुद कहा कि मेरे जो इंग्लिश में ट्रांसलेशन हुए इतने अच्छे हुए, मैं खुद हैरान हो गया कि मैंने इतना अच्छा लिखा है, लेकिन ये बहुत कम होता है। दूसरी बात एक और है, ये होता है कि आप किस मुल्क की और किस सोसाइटी की किस की आपका ट्रांसलेशन कर रहे हैं। अगर आप उस सोसाइटी को जानते हैं और उस सोसाइटी के नॉर्म्स को, उसके रिवायात को, उसके सलूक को जानते हैं, तो आप अच्छा तर्जमा कर सकते हैं। अगर आप मसलन, मैंने जापानी नावलों के तर्जमे किए हैं, आइंदो का तर्जमा किया और कभी तर्जमा किया है, मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया था चीज़ों को समझना, उसके लिए मुझे पूरी सोसाइटी को पढ़ना पड़ा, यह करना पड़ा, सब कुछ करना पड़ता है। और जो मेहनत करने वाले हैं वाकई ऐसी मेहनत कर, जैसे इंतज़ार हुसैन की बस्ती का तर्जमा हुआ है, जिसने किया है उसने फ्रांसिस प्रिजेट ने, उसने ये मेहनत की कि वो पाकिस्तान आई, एक हफ्ते पाकिस्तान में रही, इंतज़ार हुसैन के साथ उसने बातें की, उसने ये देखा कि फला मुहावरा किस तरह इस्तेमाल किया, फला मुहावरा किस तरह इस्तेमाल किया है, लेकिन उसके बावजूद उसमें कमी रह गई है, कई मुहावरे ऐसे हैं जो उसने गलत तर्जमा किए। तो ये बड़ा मुश्किल काम है, ये कहना कि हम जो तर्जमा करते हैं वो बिल्कुल सही तर्जमा करते हैं, किस तरह का तर्जमा करते हैं, तो ये अब आप फैसला कीजिए कि किस तरह तर्जमा, लेकिन तर्जमा होना चाहिए। कोई जबान उस वक्त तक जबान बड़ी नहीं बन सकती जब तक कि दूसरे मुल्कों के दूसरे जबानों के तर्जमे न हो,
اور اردو میں ہمارے یہاں بہت بڑی کمزوری ہے یہ اس کی کہ ہمارے یہاں اچھی چیزوں کے ترجمے فوراً نہیں ہوتے. اس کی وجہ بہت سی ہیں, کئی ہیں. اس کی وجہ ایک تو پیسہ نہیں ملتا, دوسرے ہمارے یہاں جو یونیورسٹیز ہیں, اب شاید آپ کو معلوم ہو کہ ہماری گجرات یونیورسٹی نے باقاعدہ ٹرانسلیشن اسٹڈیز میں ایم فل کرانا شروع کیا ہے, اور یہ ایک بہت اچھا تجربہ ہے. شکریہ مسعود صاحب. اب یہ اسی سوال کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ کیا ترجمہ کے آپ نے بارے میں بتایا کہ ترجمہ کیا ہے, لیکن ایک اس سے جو دوسرا سوال اٹھتا ہے کہ جو ترجمہ نگار ہے اس کی کیا ذمہ داریاں ہیں, واٹ, اور یا اس کو انگریزی میں جو اکثر سوال پوچھا جاتا ہے کہ واٹ از دا ٹاسک آف دا ٹرانسلیٹر, کہ جو ٹرانسلیٹر ہے, جو ترجمہ نگار ہے, وہ کیا, اس کو کیا کرنا چاہیے اور اس کی ذمہ داری کیا ہے, واٹ از دا ٹاسک آف ٹرانسلیشن اٹ سیلف. تو اس پہ میں سب سے چاہوں گا کہ کچھ سنا جائے. حمیدہ, آپ پلیز کچھ اس پہ بتائیے کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو ترجمہ نگار ہے اس کی کیا ذمہ داریاں ہیں. ایک تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ترجمے کی اہمیت کا ہمارے لوگوں کو اندازہ ہونا چاہیے کہ کتنی, یعنی یہ اتنا ہی اہم کام ہے جتنا کہ کوئی تخلیقی کام ہو سکتا ہے, اور یا کوئی ریسرچ کا کام جیسے کہ دنیا میں کیا گیا ہے, ان کے تراجم اتنے ہی امپورٹنٹ ہیں. اب دیکھیے دنیا میں جو مذاہب ہی پھیلے ہیں وہ ترجموں کے ذریعے پھیلے ہیں, یعنی کہ قرآن شریف کا, بائبل کا, اور گوتم بدھ کی جو بھی انہوں نے باتیں کہی تھیں, ان سب کا اگر ترجمہ نہ ہوتا تو یہ تو باتیں بس محدود رہ جاتی. تو ایک تو یہ بے انتہا اہم ہے, اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ترجمہ, میں نے بہت سارے ترجمے کیے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کیا ترجمے کیے ہیں. دیکھیے میں نے ایک تو یہی شیخ ایاز کا سندھی سے اردو میں ترجمہ کیا, اور سندھی سے جو کیے ہیں, اور اب شاہ لطیف کا جو 250 برس پرانی زبان میں لکھی گئی تھی اس کا میں نے انگریزی میں ترجمہ کیا ہے, اور نجیب محفوظ کی ناول کا ترجمہ کیا افراح القبا, وہ انگریزی سے میں نے کیا ہے اردو میں, لیکن ساتھ ساتھ عربی کا میں نے ٹیکسٹ رکھا تھا تاکہ میں اس کو بھی پڑھتی جاؤں ساتھ ساتھ. ترجمہ نگار علاوہ ازیں فارسی سے کیے ہیں, رومی کا کیا, اور ان کا کیا ایک جو ماڈرن ان کی شاعرہ ہیں فروخت زاد, ان کا پورا سلیکشن, پورے تمام ان کی کتابوں کی سلیکشن کا ترجمہ کیا. اور اس کے بعد پھر عطار کا جو بہت مشہور ہے ان کی منطق التحر, اس کے ایک سلیکشن کا میں نے انگریزی میں ترجمہ کیا. شیخ سعدی کی گلستان و بوستان کا کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اب رومی کا دوبارہ سے انگریزی میں کر رہی ہوں. تو میں ترجمے کے سب سے بڑی جو ذمہ داری ہوتی ہے ایک ترجمہ نگار کی وہ یہ ہوتی ہے کہ جو بات اس نے کہی ہے آتھر نے وہ اس کو ویس ایک تو وہی بات پہنچا سکے دوسرے پڑھنے والے تک, اور دیکھیے جو بات کہی جاتی ہے نا اس کا تھوڑا سا حصہ جو ہے وہ اس میں بھی ہوتا ہے کہ وہ کہی کیسے گئی ہے. دیکھیے نا جو بات کا اثر لٹریچر میں بنتا ہے, صرف پوئٹری میں نہیں بلکہ پروز میں بھی, کہ اس کو کہا کس طرح سے گیا ہے. اگر کوئی بات طنزیہ طور پر کہی گئی ہے یا اس کے اندر کوئی اشارہ ہے, کوئی کنایہ ہے, تو اصل امپیکٹ اس چیز کا بن رہا ہے. کمیونیکیشن ایک کمپلیکس چیز ہے, اتنی سادہ نہیں ہوتی. لہٰذا جس طرح سے آتھر نے کہا ہے اس کو جس حد تک ہو سکے وہ پہنچا سکے. ترجمہ نگار کی بڑی ذمہ داری یہ ہوتی ہے. دیکھیے جب ہم اپنی تخلیق کرتے ہیں نا تو ہم اپنا اظہار کر رہے ہوتے ہیں, ہماری اپنی شخصیت سامنے آئے. ترجمہ نگار کی ذمہ داری کیا ہے کہ وہ بالکل نظر نہ آئے, وہ غائب رہے اور وہ بالکل پیچھے رہے, اور جو پڑھنے والا ہے وہ اس سے ہی مل سکے جو کہ آتھر ہے. تو آتھر کی شخصیت سامنے رہے, ترجمہ نگار اپنی شخصیت کو غائب کرے کسی طرح. تو یہ ایک بڑی ایک ایسا کام ہے جو مشکل بن جاتا ہے. جب آپ لکھ رہے ہو تو آپ کا دل چاہتا ہے اپنی طرف سے بھی کچھ اس میں, ہم آپ کی بھی تو کمال نظر, آپ کا کمال اسی میں نظر آئے گا جب آپ نظر نہ آئیں. تو یہ ہے
जो कि एक उसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है, और ये हर एक के बस का काम नहीं होता। हकीकत ये है, हर जो है तर्जुमे की किताब जो आप उठाते हैं ना, उसके अपने चैलेंजेस हैं, उसको अपने तरीके से करना है। उसके अंदर बाज़ दफ़ा बिल्कुल इस तरह है, बाज़ अल्फाज अगर वो लफ्ज़ अहम है टेक्स्ट में, तो फिर आप उस वो लफ्ज़ अहम है आपके लिए भी, लेकिन टेक्स्ट में हर लफ्ज़ अहम नहीं है, तो फिर बिल्कुल आप पूरा पैराग्राफ पढ़िए और जो उसका मतलब है उसको फिर इस तरह से बयान कीजिए कि वो आपकी अपनी ज़बान में, यानी जो होस्ट लैंग्वेज है उसमें, वो एक अजनबी महसूस ना हो, उखड़ा हुआ महसूस ना हो। और जबकि बहुत ही बुरे बुरे तर्जुमे आपको अक्सर पढ़ने को मिलते हैं, इसको देखिए बेइंतहा अफसोस होता है। और कैसा ये काम है ट्रांसलेशन का, कि ये बड़ी खुशी की बात है, मसूद अशर साहब ने बताई कि गुजरात की यूनिवर्सिटी ने इसमें सोचा है कि बाकायदा से डिग्री वगैरह दी जाए। एमफिल करा रहे हैं, एमफिल करा रहे हैं, तो वरना तो इस तरफ तो कोई तवज्जो दी नहीं गई थी पहले। लिहाजा तर्जुमे के लिए बाकायदा से कंटिन्यूस वर्कशॉप्स, ये एक बेइंतहा ज़रूरी चीज़ है। और तर्जुमे से दूसरी ज़बानों के तराजुम जो के आते हैं किसी भी एक ज़बान में, वो एक नया खून उसमें दाखिल करते हैं और उसको रिफ़्रेश कर देते हैं। शुक्रिया। थैंक यू। अब आपने दोबारा जिक्र किया यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात का, तो मैं डॉक्टर अनवार से ये पूछना चाहता हूँ कि अब ये हमने बातें सुनी कि तर्जुमा क्या है और उसका जो तर्जुमा निगार की ज़िम्मेदारी क्या है, तो ये इसको एकेडमिक पर्सपेक्टिव से आप कैसे देखते हैं कि किस तरह पढ़ाया जा सकता है ये, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे तर्जुमा निगार अभी बैठे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि किसी ने कोई तर्जुमे में डिग्री हासिल की है, बल्कि बहुत, लेकिन फिर भी वो बहुत अच्छे तर्जुमे करते हैं। खैर, उसकी एक वजह यह भी है कि वो खुद भी लिखने वाले हैं, लेकिन अब आप एम फिल की जब डिग्री अगर तर्जुमे में करा रहे हैं, या फिर अगर किसी भी तरीके से तर्जुमे को पढ़ाना, उसमें क्या अनासर शामिल होते हैं, और उसमें ये क्या ये जिम्मेदारी उसमें यही सिखाई जाती है जो कि हमीदा ने बताया कि तर्जुमा निगार को खुद गायब हो जाना चाहिए, आया ये मुमकिन है कि नहीं, लेकिन कोशिश तो करनी चाहिए, उसके बारे में आप कुछ बताइए। कि एक इससे पहले कि गुजरात यूनिवर्सिटी तक मैं आऊँ, एक नाकाम इदारे या एक इदारे में नाकाम चेयरमैन के तौर पर मैंने कोशिश की थी मुक्तदराय कौमी ज़ुबान में, कि जहाँ लोगों की तरबियत है तर्जमे के, जो अमला रखा गया, मुतरजम रखे गए, और वहाँ कंपोज़र है, हर चीज़ है, तो मेरे पास एक फाइल आई थी कि हमें कुछ एक प्रोजेक्ट मिला था, बहुत शानदार खूबसूरत किताब थी, कि 100 रीजंस फॉर बिकमिंग अ साइंटिस्ट, मुख्तलिफ नोबल लॉरिएट थे, उन्होंने बड़ी आसान जुबान में खिताब किया था कि मैं क्यों साइंसदान बना, बहुत अच्छे उसमें आर्टिकल थे। तो फाइल आई थी कि जी ये इतने पैसे हमें दिए गए थे, लेकिन जो तर्जुमा हमने किया वो किसी को पसंद नहीं आया, तो अब ये हम वापस कर रहे। तो हमने उसको चैलेंज समझकर अपने दफ्तर के कुछ सीनियर लोग बुलाए और उनसे कहा कि आप सबको इतनी प्रमोशनें मिली, तनख्वाहें मिलती हैं, मेहरबानी फरमाएं, ये तो बहुत बड़ा चैलेंज है। अब मुझे एहसास हुआ कि बाज़ सरकारी इदारों में ऐसे लोग होते हैं जिनके जहन में होता है कि जो कुछ हम करते हैं उसे हर शख्स को कबूल करना चाहिए, क्योंकि हम सरकार में हैं, हमें इतना है अपना। बहरहाल अर्ज करने का मकसद ये है कि बिल आखिर फिर हम मसूद साहब से पूछा कि भाई आप अपने इदारे में कराते हैं किस तरह से, चराग हसन हसरत के साहिबजादे ही हमारे काम आए। हम उन मकसद मेरा अर्ज करने का है कि कुछ इदारे हैं उसमें लोग भी हैं, लेकिन अब चराग हसन हसरत या उनके बाद में या इमरोज के लोगों ने या और लोगों ने डिग्रियां तो नहीं ली थी, लेकिन उनका नाम था। क्योंकि अब हम अदब की दुनिया में भी जब आते हैं तो अस्करी साहब का ठीक है, वो एक उस्ताद थे, उनकी अंग्रेजी अदबियात से वो वाकिफ थे, लेकिन फिक्शन में जो तराजिम किए उन्होंने उनको हम एक स्टैंडर्ड बनाते हैं कि जी ये है। यहाँ गुजरात यूनिवर्सिटी में बदकिस्मती से उर्दू का दाखिला ममनू है,
तो वहाँ वो आपको अंदाजा है थोड़ा सा उसके पीछे क्या चीजें होती, तो उसमें डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश का ही एक हिस्सा उन्होंने लेकर उसको एक लैंग्वेज और ट्रांसलेशन के लिए एक मुख्तस कर दिया, और उसमें ये गनीमत है कि वो मुख्तलिफ जिन लोगों ने काम किया उनको बुलाते हैं, उन बच्चों से उनकी गुफ्तगू कराते हैं, एक वर्कशॉप होती है बाकायदा। लेकिन मैं इससे हट के उस यूनिवर्सिटी से एक छोटी सी बात अर्ज करना चाहता हूँ, अभी हम इंतज़ार साहब से भी कर रहे थे कि बेप्सी सिधवा के नावल का तर्जमा किया, बहुत आलिम आदमी है उमर मेमन, उनका बड़ा नाम है, बाहर बच्चे जाएंगे तो बेप्सी सिधवा का भी शायद क्रो ईटर्स मिल जाएगा और वो जंगल वाला साहब भी मिल जाएगा तर्जमा। इंतज़ार साहब ने एक कालम लिखा, अगरचे मतलब अभी वो कह रहे थे कि भाई मेरा हवाला मत देना, तो उसमें ये था कि वो चौंका देने वाली एक बात थी, उन्होंने कहा कि देखिए वो बड़े आलिम आदमी हैं लेकिन बेप्सी सिधवा ने कोई एक अपने इब्तदाई मनाजिर में उस क्रो ईटर के वो एक मुर्गे का जिक्र किया, शरारती मुर्गे का, उसके लिए वो अंग्रेजी में जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो वेराइल कॉक है, तो तर्जमा निगार ने कवियुल बाह मुर्ग। अब वो एकदम से पूरे नावल पर चीज पर वो गालिब आ जाता है, मेमन यही कर सकते तो थे। इंतजार साहब की खूबी है उन्होंने सिर्फ एतराज नहीं किया, एक निशानदेही नहीं की, खुद कहा, एक सजेस्ट किया कि भाई मैं होता, यूं तो नहीं कहा मैं होता, लेकिन यूं कि भाई अगर ये बात इस तरह से कही जाती कि वो मुर्ग जिसकी जवानी फटी पड़ती थी, अब वो मुर्गियों के डरबे में जाता था तो वो उसकी जवानी फटी। अच्छा, अब ये कि अपनी जगह मेरा अर्थ करने का मकसद है कि यानी ठीक है, इल्मी जब हम तराजम करते हैं तो बिलाशुबा आलिम होने चाहिए, तख्लीक कार अगर करने लगते हैं तख्लीकी सतह पर, मकसूद होता है कि हमारे मुखातिब कौन है, हम किन के लिए कर रहे हैं, किस तरह का मुआशरा, किस तरह के बच्चे, कौन लोग, हम उनका भी एक ख्याल रखते हैं और उन चीज़ों में हमें बातें सामने रखनी चाहिए कि सनद वही हासिल करते हैं। चुनाचे ये गुजरात यूनिवर्सिटी ने एक काम किया, और पिछले दिनों जब बहावलपुर में कॉन्फ्रेंस हुई तो वहाँ रजाली आब्दी और बाकी लोगों ने तजवीज़ पेश की थी, चुनाचे वो यूनिवर्सिटी भी जा रही है दारुल तर्जुमा की तरफ। और एक मेरा जैसे मसूद साहब ने बाकायदा मिशेल फाउंडेशन के जरिए जो इसको एक बाकायदा ऑर्गेनाइज किया, ट्रांसलेशन को पैमीदा कर रही हैं, और ज़रूरत है कि यूनिवर्सिटियों को हम सिर्फ मास्टर साहिबान मेरे जैसे जो हैं उन तक न छोड़ें, जो अदीब हैं, लिखने वाले लोग हैं, सोचने वाले लोग हैं, वो जो जो काम करते हैं, जो कोशिशें करते हैं, जो उनके तजुर्बात हैं, उसके साथ उन यूनिवर्सिटियों को शरीक रखें। क्योंकि वहाँ अब ये भी है कि उर्दू डिपार्टमेंट्स बहुत सारे पाकिस्तान के वो एम फिल की सतह पर मकाले के लिए वो तर्जमे को की इजाज़त दे रहे हैं, अब वो मुनासिब किताबों का इंतखाब, उनके लिए एक मुशावरत का एक सिलसिला, चीज़ों का एक सिलसिला। हमारे लिखने पढ़ने वाले लोग, हमारे बड़े बड़े लोग जिन्होंने बहुत अच्छे तर्जमे किए या उनके तजुर्बात हैं, उनको भी चाहिए कि इन दरसगाहों से एक थोड़ी सी एक उनका ताल्लुक, तो उसमें ये मतलब बाकी निसाब तो उसी तरह से कि एक थोड़ी बहुत रहनुमाई होती बच्चों के लिए, जो बहुत सारे फिर वही लोग पैदा करते हैं जो बहुत सारे इदारों में कुर्सी नशीं होकर समझते हैं कि जो हम तर्जुमा कर रहे हैं ये ज़ुबान यही मुनासिब। शुक्रिया, मुझे जाना, इजाज़त दीजिए, मुझे दूसरी तरफ जाना, उन्होंने फंसा दिया है। सिर्फ मैं यर्ज करूँगा, जैसे अभी कहा, हमारा इदारा मशल है, मशल बुक्स, हम ट्रांसलेशन करा रहे हैं हर किस्म किताबों के, और हमारी कोई 200-250 किताबें हो चुकी हैं, और वो ऑनलाइन आप पढ़ सकते हैं मुफ्त, और ऑनलाइन आप हमारे वेबसाइट पे जाके उसको आप चाहें तो उसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। शुक्रिया, मुझे बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, ये डॉक्टर ख्वाजा, मैं आपकी तरफ आता हूँ।
ڈاکٹر انوار نے مثال دی میمن صاحب کے ترجمے کی جو انتظار صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا. سو یہ ایک مسئلہ اکثر آتا ہے کہ ایک زبان کی جو سینسبلٹی ہے وہ دوسری زبان میں منتقل کرنا کئی دفعہ مشکل ہوتا ہے. آپ چونکہ ترجمہ کرتے ہیں اردو سے, پنجابی سے, سرائکی سے, انگریزی میں, اور دوسرا آپ نے ابھی والیوم ایڈٹ کیا شاعری کا, خاص طور پہ شاعری میں یہ باتیں ہمیں دکھتی ہیں, تو اس میں ایک جو میں مثال میں سوچ رہا تھا کہ جو بہت مشکل ہوتی ہے اردو کی کچھ چیزیں انگریزی میں ترجمہ کرنا, جیسے یہ اکثر اردو میں کہا جاتا ہے کہ مجھے یاد مت آؤ. اب یہاں پر جو ورب کا استعمال ہے وہ انگریزی میں اس طرح نہیں ہوتا, فرانسیسی زبان میں, فرینچ میں دس از پاسبل بٹ دس از ناٹ پاسبل ان انگلش, بٹ دس از اے ایڈیم وچ از یوزڈ ویری فریکوینٹلی ان اردو اینڈ ادر لینگویجز آف ساؤتھ ایشیا. تو یہ وین یو آر ٹرانسلیٹنگ سم تھنگ آف دیٹ سارٹ, تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ ہاؤ شوڈ اٹ بی ٹرانسلیٹڈ اینڈ ہاؤ ڈو یو پرسنلی ڈیل ود اٹ, اور اگین ریلیٹنگ اٹ ٹو کہ دا ٹاسک آف دا ٹرانسلیٹر کی ذمہ داری کیا ہے. آپ نے جس کی طرف اشارہ کیا ہے وہ ایک ڈیٹیل ہے. دیر آر ہنڈریڈ آف تھاؤزنڈ آف سچ ڈیٹیل وین یو ریڈنگ لینگویج اینڈ یو وانٹ ٹو ٹرانسلیٹ اٹ فرام ون لینگویج ٹو دی ادر. اور جو لوگ یہ کام کرتے ہیں, آواز آ رہی ہے نہیں؟ اچھا, جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ٹرانسلیشن کا سیریسلی کر رہے ہیں, یہ نہیں کہ ہابی کے طور پہ کر رہے ہیں. آئی ایم افریڈ آئی ڈونٹ ہیو مچ رسپیکٹ فار پیپل ہو جسٹ ڈو اٹ ایز اے ہابی. یہ ویکینڈ پہ کر لی ٹرانسلیشن, کبھی سال میں ایک دفعہ کر لی ٹرانسلیشن, اپنی کام کی تعریف بڑی کر لی, اور اپنے دوستوں سے اور اپنے رشتہ داروں سے تعریف کرا لی, ریویو لکھوا دیا اس رپورٹر سے جو کہ آپ کا واقف ہے. سو وی آر ٹاکنگ آف سیریس ٹرانسلیشن ہیئر. تو جب یہ لوگ ٹرانسلیشن کرتے ہیں تو ان کو معلوم ہے کہ ان کو دو کلچرز, جن میں ایک جو اوریجنل کلچر ہے اور ایک جس کلچر میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے, دونوں کے ساتھ بہت ہی انٹیمیٹ رشتہ پیدا کرنا ہے اور انڈرسٹینڈنگ دونوں کی بڑی انٹیمیٹ پیدا کرنی. دس از جسٹ دا فرسٹ اسٹیپ. آپ کو زبانیں دونوں آنی چاہیے اتنی اچھے طریقے سے کہ ایکولی فیسیلیٹیٹ کر سکیں آپ ایک زبان سے دوسرے زبان میں اپنے خیالات کو ٹرانسفر کرنے کے لیے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ لائف میں فاؤنڈیشنل ایکسپیرئنس ہے ٹرانسلیشن. جب میں بھی آپ سے بات کر رہا ہوں, میں اپنے خیالات کی ترجمانی کر رہا ہوں, ترجمہ کر رہا ہوں ایکچولی, اور جب آپ مجھے سن رہے ہیں آپ میرے الفاظ کو بھی پروسیس کر کے ان کا ترجمہ کر کے سمجھ رہے ہیں. یہ اتنی فاؤنڈیشنل ایکٹیویٹی ہے. بالکل صحیح کہا فہمیدہ ریاض صاحبہ نے کہ یہ کریٹو ایکٹیویٹی بلکہ اس سے بھی مشکل ہے. آپ نے کسی اپنی کریٹو ایکٹیویٹی کی نہیں ترجمانی یا ترجمہ کرنا, آپ نے ایک ایسے لکھاڑی کی ٹیکسٹ کا ترجمہ کرنا ہے جو ایک علیحدہ سینسبلٹی رکھتا ہے یا رکھتی ہیں, اور جن کی پوری ایک نرچرنگ ہوئی ہوئی ہے, ایک خاص طریقے سے انہوں نے اس کو ایکسپریس کیا ہوا ہے اپنی ٹیکسٹ میں, وہ آپ نے کرنا ہے. سو دس از ناٹ این ایزی جاب بائی دا وے, اور اس جاب کے لیے آپ کو اپنی ایگو کو, اپنی میں کو مارنا پڑتا ہے, جو بھی انہوں نے کہا بڑی اچھی بات. لیکن میں اس سے بھی آگے جاؤں گا. آپ دیکھیے کہ آسکر وائلڈ نے تو یہ کہا تھا, ٹو ریویل دی آرٹ اینڈ کنسیل دی آرٹسٹ از دا آبجیکٹ آف آل آرٹ. تو وہاں تو آرٹسٹ کا کام یہ ہے کہ وہ نظر نہ آئے ٹیکسٹ میں, اس کا کام نظر آئے, وہ آرٹ نظر آئے. آرٹ از دا پریڈومیننٹ تھنگ دیٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ. تو اس اسپرٹ کو لے کے چلیں گے تو ہم ٹیکسٹ کو بھی رسپیکٹ دیں گے, ٹیکسٹ کے کلچر میں لیو کو بھی رسپیکٹ دیں گے, اور پھر ترجمہ بھی جو ہے شاید اس کے کچھ قریب آ سکے. بیسکلی ایک پریمس پہ میں کام کرتا ہوں جو بھی میں ترجمے کرتا ہوں, کہ ٹرانسلیشن از امپاسبل فرینکلی, ناٹ اونلی فرام پوئٹری بٹ آلسو فرام پروز فکشن. ٹرانسلیشن از امپاسبل. اس کی بڑی بیسک وجہ ہے, ہر زبان میں جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں ان کے صرف معنی نہیں ہوتے, دے ڈونٹ اونلی ہیو میننگس, دے ہیو کانوٹیشنس, اور یہ کانوٹیشنز ایک بہت بڑی فیلڈ ہے. یہ کانوٹیشنز آپ کو یاد دلاتے ہیں کلچرل میموری میں ان میتھولوجیز کے بارے میں, فوک لور کے بارے میں, ان کہانیوں کے بارے میں, نیریٹیوز کے بارے میں جو کہ کنفیگرڈ ہیں آپ کی سائیکے کے اندر. اور یہی چیز ہے جو ٹیکسٹ کو وہ ویلیو دیتی ہے, وہ جان دیتی ہے, وہ پاور دیتی ہے, وہ فائر دیتی ہے. جب آپ پڑھتے ہیں آپ کہتے ہیں انتظار حسین نے کمال کر دی, یہ کیا لکھتی ہے, یا اشفاق صاحب نے کیا لکھ دیا, کسی کا بڑے رائٹر کا آپ دیکھیے, بانو قدسیہ صاحبہ نے کیا لکھ دیا, کشور ناہید نے کیا لکھ دیا, فہمیدہ ریاض نے کیا لکھ دیا, بیکاز دیر از اے ڈیپتھ آف فیلڈ آف کانوٹیشن دیر. وہ آپ کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے,
वो ट्रांसलेट जब आप करेंगे, जबकि वो शेयर्ड भी नहीं है, खास तौर पे सब कॉन्टिनेंटल फील्ड की बात करें, जिसमें कि आप पीछे चले जाएं तो इंडस वैली सिविलाइजेशन भी है और वो महाभारत और रामायण भी है और जहाँ तक कहानियाँ भी हैं और वो दास्तान अमीर हमजा भी है और तलिस्म होशरुबा भी है. सो यू कैन गो ऑन एंड और अंग्रेज भी है और ग्रीक इन्फ्लुएंस भी है, मुस्लिम इन्फ्लुएंस भी है, पर्शियन इन्फ्लुएंस भी है, अरबिक इन्फ्लुएंस भी है, लोकल लैंग्वेजेस की बेशुमार इन्फ्लुएंसेस हैं. ये सारी हमारी साइके में हैं, लेकिन जब हमारी जुबानें जो यहाँ इमर्ज हुई हैं और यहाँ जो इवॉल्व हुई हैं, इनमें ये ऑटोमेटिकली या नेचुरली कन्फिगर्ड है, क्योंकि ये जबानें ही यहाँ बनी, ये जो जबानें यहाँ डेवलप हुई. तो अब किसी को हीर का रेफरेंस या रांझे का रेफरेंस बाहर वेस्ट में क्या पता चलेगा, जब तक आप फुटनोट नहीं देंगे. अगर आप शायरी के अंदर उसका तर्जमा करने की कोशिश करेंगे तो शायरी बैठ जाएगी, शायरी में जहाँ आपने एक्सप्लेन कर दिया शायरी तो ख़त्म, शायरी तो चलती है लूशन पे. तो ये इसलिए ये काम जो है इम्पॉसिबल काम है. इस लिहाज से आपने जिस पॉइंट पे, जस्ट कम टू दैट ब्रीफली एट द एंड, आपने जिस तरफ पॉइंट आउट किया है वो ये है कि बहुत सी ये जुबानें, आपने फ्रेंच का भी जिक्र किया, बहुत सी जुबानें हैं जिनके अंदर पैसिव स्ट्रक्चर जो है, पैसिव वॉइस जो है वो नेचुरल है. ये मुझसे सरजद हो गया या मुझसे ये हो गया, ये नहीं कि मैंने ये किया, एक्टिव वॉइस नहीं है. अंग्रेजी एक्टिव वॉइस पर चलती है. अब अगर पैसिव वॉइस आप ओरिजिनल पोइट्री की अंग्रेजी में उसी तरह पैसिव वॉइस करेंगे, आपको तो वो खुश कर देगी, आपने एक्यूरेटली ये पैसिव वॉइस ट्रांसलेट कर दी, लेकिन वो टारगेट ऑडियंस जो है कहेगी यार अजीब लोग हैं ये, तो बिल्कुल हेल्पलेस किस्म के लोग हैं, इनकी तो विली कोई नहीं है, ये किस किस्म की शायरी कर रहे हैं. दे विल नॉट अंडरस्टैंड द कल्चरल मिल्यू देयर, कि ये किस कल्चरल मिल्यू की बात है और किस तरह ये कन्फिगर हुई है. क्योंकि शायरी इस चीज़ पर भी, और लिटरेचर, हर बड़ा लिटरेचर इस चीज़ पर भी चलता है कि अल्फाज जो हैं उनका सीक्वेंस क्या है, किसी भी प्रोज फिक्शन में भी और पोइट्री में भी, कि आपने एक आइडिया, एक इमेज को किस तरह प्रोग्रेस दिया, डेवलप किया है, और आप उस पॉइंट पे कैसे हैं जहां आपने एक ल्यूमिनस आइडिया पेश कर दिया, जिसको कि आप शायरी कहते हैं, एकदम आपके जहन जो है वो रोशन हो गया, ये कमाल की बात है, ये शायरी बन गई, जब आप वाह वाह करते हैं. अगर आप वो कोशिश करेंगे अंग्रेज़ी में या किसी और जुबान में, वेस्टर्न जुबान में करने की, तो आप देखेंगे कि यू विल मेक अ हैश ऑफ ग्रामर एंड लैंग्वेज बोथ. तो इसलिए किस तरीके से ये करना है, आई जस्ट वॉन्टेड टू हाईलाइट दिस बिकॉज दिस इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ व्हाट नीड्स टू बी कंसिडर्ड बाय अ ट्रांसलेटर बिफोर यू कैन इवन बिगिन टू पिक अप योर पेन एंड से आई एम गोइंग टू ट्रांसलेट एनीथिंग. इट इज़ अ ह्यूज ह्यूज यू नो ऑब्स्टिकल, इट्स अ ह्यूज माउंटेन टू क्लाइंब टू गेट टू द अदर साइड. इसमें दो बातें जो पहले स्पीकर्स कर चुके हैं, मैं उन पे जाना चाहता हूँ वापस. एक ये कि हाँ जी, लोगों ने तराजम किए तो उन्होंने, उनके पास तो डिग्री तो कोई नहीं थी, हर कोई ट्रांसलेट कर सकता है. आई एग्री विद दैट. अगर आपने अपनी ज़िंदगी गाल दी है इस तरह जबानें सीखने में, एक से ज़्यादा जबानें सीखने में, एक से ज़्यादा कल्चर्स में बिल्कुल जज्ब होने में, तो यकीनन आप कर सकते हैं. लेकिन अगर आपने ये नहीं किया तो शायद बेहतर हो कि आप थोड़ा सा कोर्स कर लें. उसकी वजह यह है कि अब ट्रांसलेशन स्टडीज इज वन ऑफ द मोस्ट होते हैं हर साल. उन्होंने सारा सेशन कॉन्फ्रेंस का, 15,000 के 15,000 डेलीगेट्स का, ट्रांसलेशन स्टडीज के ऊपर किया. इसको हम सब्सिडरी और सेकेंडरी एक्टिविटी समझ रहे थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट काम. सो देर इज समथिंग गोइंग ऑन देयर. ये नहीं कि आपने कोई ओरिजिनल एक्सपीरियंस लैंग्वेज का दे दिया ट्रांसलेशन में, लेकिन आपने एक ब्रिज बिल्डिंग कर दी, लोगों को करीब आप ले आए ट्रांसलेट करके. सो ये एक्टिविटी पाकिस्तान में और जगह भी होनी चाहिए और बहुत वाइड स्प्रेड होनी चाहिए. ये बहुत ही ज़रूरी काम है करने वाला. डिग्री का जहाँ तक ताल्लुक है, यू मे और मे नॉट वांट टू गेट ए डिग्री, इट इज़ फाइन. पहले तो लोग कहाँ करते थे, क्रिएटिव राइटिंग में कौन डिग्री लेता था. आज आप जाएँ तो क्या इंग्लैंड और क्या अमेरिका, पिछले 60 साल की हिस्ट्री तो ये है कि कोई भी बड़ा राइटर जो है, ऑलमोस्ट एवरी वन हैज़ आइदर गॉन टू एन MFA और अ क्रिएटिव राइटिंग प्रोग्राम, और हैज़ कम्प्लीटेड एन MFA और अ क्रिएटिव राइटिंग प्रोग्राम. ये एक मिथ है कि शायर जो है वो सिर्फ, या राइटर जो है वो सिर्फ अपने काम पे से जो इनकम होती है, जो रॉयल्टी होती है, उस पर जीता है. बिकॉज वहाँ भी और यहाँ भी कुछ ना कुछ और करना पड़ता है इनकम सप्लीमेंट करने के लिए. अगर आप सिर्फ पैसे कमाने के लिए शायरी कर रहे हैं तो आप ना कीजिए. अगर आप ये सोचते हैं कि मैं सारी ज़िंदगी लिखने के ऊपर डेडिकेट कर दूंगा, तो आपको वो तजर्बा कहाँ आएगा जिससे आप लिखेंगे, आपने वो भी तो कहीं से लेना है ना. सो दिस इज़ माई सॉर्ट ऑफ लिटिल सॉर्ट ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन टू दिस. थैंक यू डॉक्टर ख्वाजा. उसमें बहुत सारी बातें आपने
बीच में कहीं एक तो ये कि द प्रेमिस दैट यू वर्क विद ट्रांसलेशन इज इम्पॉसिबल, लेकिन उसके बावजूद यू स्टिल अटेम्प्ट टू डू इट एंड यू स्टिल वांट टू डू इट एंड यू स्टिल थिंक दैट इट इज़ हाईली इम्पॉर्टेंट। उसमें ख़ासतौर पर ये बात मेरे ख्याल से बहुत अहम है समझना कि जब हम जो आपने शुरू में सब जिससे शुरू किया कि जब हम बात भी कर रहे होते हैं तो हम तर्जुमानी कर रहे होते हैं अपने ख्यालात की। सो वो माइकल सेल्स की एक सेइंग है कि लाइफ इटसेल्फ इज़ ट्रांसलेशन, कि ज़िंदगी जो है एक तर्जुमा है और अपने ख्यालात का, अपनी ज़िंदगानी का और बहुत सारी चीज़ों का। उसमें अब जो एक बात फहमीदा रियाज साहिबा ने भी की और आपने भी, जो हमें कि ट्रांसलेशन इटसेल्फ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बट द टेक्स्ट दैट इज़ प्रोड्यूस्ड, जो तर्जुमा होता है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है, इस वजह से भी कि वो एक दूसरी ज़बान की तर्जुमानी कर रहा है, बल्कि इसलिए भी कि जो काम है वो इंतहाई मुश्किल है। एंड द क्रिएटिव प्रोसेस, सम पीपल माइट इवन से कि शायद कि ये अपनी कहानी लिखने से ज़्यादा मुश्किल है किसी और की कहानी का तर्जुमा करना। तो लेकिन अब इस बात पे इत्तफाक हमें नज़र आता है जितने भी लोग तर्जुमा करते हैं उनमें, लेकिन जहाँ तक पब्लिशिंग का ताल्लुक है, जहाँ तक रीडरशिप का ताल्लुक है, हमें उसमें वी डोंट सी इट। अभी ट्रांसलेशन स्टडीज़ जो है इट्स अ न्यू इमर्जिंग फील्ड एंड बहुत सारे अमेरिका में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स खुले हैं, लेकिन उसके बावजूद हम ये देखते हैं कि अंग्रेज़ी ज़बान में अमेरिका में जो तर्जुमे हैं वो छपते ही नहीं। पब्लिशर्स दे डोंट वांट टू पब्लिश ट्रांसलेशंस फ्रॉम साउथ एशियन लैंग्वेजेस। फॉर एग्जांपल साउथ एशियन लैंग्वेजेस से जो तर्जुमे होते हैं वहीं हिंदुस्तान में ही छप जाते हैं उन लोगों के लिए जो अंग्रेज़ी पढ़ते हैं हिंदुस्तान में। फिर यहाँ पर हम उर्दू में भी देखते हैं कि तर्जुमे जो हैं वो इतने ज़्यादा नहीं हो रहे, मतलब हैं बहुत लोग तर्जुमा कर रहे हैं लेकिन पढ़ने वाले और उसकी जो इज्जत है वो कम है। उसकी आप क्या समझते हैं, और ख़ासतौर पे आपका ज़ाती एक्सपीरियंस साहिबा, क्योंकि आप खुद भी लिखती हैं और आपने इतने सारे तर्जुमे किए हैं लेकिन आपको लोग ज़्यादा एज अ शायर जानते हैं, और वो ज़ाहिर तर्जुमे की जो इज्जत है उससे आपकी शायरी का भी बहुत ताल्लुक है, तो आप क्या समझती हैं कि इसमें रिस्पेक्टेबिलिटी जो है एज अ ट्रांसलेटर एंड सिमिलरली द रिस्पेक्टेबिलिटी ऑफ द टेक्स्ट जो आपने तर्जुमा किया है, जिस तरह रूमी का तर्जुमा आपने किया है, उस टेक्स्ट की जो इज्जत है, और फिर तीसरा उससे जो रिलेटेड है आई थिंक एन इम्पॉर्टेंट पॉइंट दैट यू मैंशन दैट नोबडी लिव्स ऑफ द मनी, बट राइटर को तो फिर भी थोड़ी बहुत रॉयल्टी मिल जाती है, तर्जुमा करने वाले को तो बिल्कुल चाराने दिए जाते हैं। तो इस हवाले से अगर आप कुछ अपना बताइए ख्याला से, क्या आप समझती हैं वजूहत क्या है? तुमने मुझे इतने सारे सवाल इकट्ठे पूछे। देखिए भाई, बात यह है कि मैं आई थिंक आई एम अ पर्सन ऑफ लिटरेचर, राइट? और ऐसे दूसरे राइटर्स ऐसे हुए हैं जो कि द पीपल ऑफ लिटरेचर, ये उनकी ज़िंदगियाँ हैं, उनका उठना बैठना सोना जागना इसी के अंदर है। जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था 2013 में लिटरेचर का, उनके तो नाम के साथ लिखा हुआ था कि ये एक ट्रांसलेटर भी हैं। तो जो लोग लिटरेचर में दिलचस्पी कह रहे जो कि उसमें बहुत एंगेज हैं, वो तो तर्जुमा बिल्कुल करते रहते हैं और यू नो कंटिन्यूस उनके साथ साथ चलता रहता है ये। मैं दो तीन बातें सोच रही थी जब ये ख्वाजा वकास साहब बात कर रहे थे। एक्चुअली हम इकट्ठे थे पेन फेस्टिवल में, मैं और ख्वाजा वकास साहब ने, हमारा जो वाशिंगटन में हुआ था 2012 में गालिबन, है ना, और हसीना गुल जो यहाँ बैठी हैं उन्होंने पश्तो में, इनकी पश्तो की नज़म का हमने वहाँ पर अंग्रेज़ी में ट्रांसलेट करके पेश किया था। देखिए बात ये है कि वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ ऑलवेज अ वे। ये सोचना कि तर्जुमा नहीं हो सकता या इम्पॉसिबल है, बिल्कुल सही नहीं है, ऐसा तो नहीं है। और आए रात दिन हम लोग पढ़ते रहते हैं अंग्रेज़ी में कितने तराजुम पूरे, यानी कि खुद मशरक़ वस्ती का अदब जो हम तक पहुंचता है वो तर्जुमा के ज़रिए तो पहुंचता है। तो अब हम कैसे कह रहे हैं कि ये इम्पॉसिबल होगा? इसी के ज़रिए दुनिया ने टावर ऑफ बेबल, जो कि ये दुनिया है जिसमें इतनी सारी ज़बानें हैं, एक दूसरे को किस तरह समझा है? तर्जुमा के ज़रिए समझा है। तो इम्पॉसिबल तो कोई चीज़ नहीं। मैं आपको बताऊँ, जैसे कि जब मैं तर्जुमा कर रही थी, अब मुझे बड़ा, सबसे बड़ा मेरे सामने जो चैलेंज आया था ना, वो शेख अयाज का नहीं, शाह अब्दुल लतीफ़ का तर्जुमा अंग्रेज़ी में करना। शाह अब्दुल लतीफ़ की तो सिंधी जो है वो मेरी मादरी ज़बान सिंधी नहीं है, मादरी जब मैं जानती हूँ सिंधी को अच्छी तरह,
लेकिन ये कि मादरी जबान तो मेरी उर्दू है, लेकिन शाह लतीफ को तो सिंधी भी नहीं समझते, ये 250 साल पुरानी है। तो एक तो ये, दूसरे ये कि तसव्वुफ, यानी कि इसको तो आप, ये कोई ऑर्डिनरी किस्म की शायरी नहीं है, इसके तो रमूज और इसके दरवाजे जो खुल रहे हैं और इसमें जो आफाकियत, तो एक बहुत बड़ा चैलेंज था। तो देखिए मैंने क्या कोशिशें की, मैंने ये सोचा कि ये मैं अंग्रेज़ी में कर रही हूँ, अब इसका डिक्शन क्या होना चाहिए, क्या इसको मैं ऑर्डिनरी एवरीडे डिक्शन में नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि उससे उसकी वैल्यू बहुत घट जाएगी। तो मैंने ये सोचा कि देखिए अंग्रेज़ी में भी तो मिस्टिकल पोइट्री हुई है ना, जैसे जॉन डन है वो एक मिस्टिक पोइट थे, और विलियम ब्लेक वो मिस्टिक पोइट थे, तो वो क्या डिक्शन इस्तेमाल करते थे, क्योंकि बात तो वो वही कह रहे थे। तो लिहाजा मैंने उनका पढ़ना, विलियम ब्लेक को तो मैंने पढ़ा हुआ था और बल्कि मेरे सबसे पसंदीदा शायर ही था, लेकिन जॉन डन को मैंने नहीं पढ़ रखा था। मैंने जब उसको पढ़ा तो हैरत अंगेज तौर पर वही बातें उनको कहने का, क्या किस तरीके से वो मिस्टिक चीज़ें और तसव्वुफ की बातें की जा सकती थीं, वो डिक्शन मेरे लिए एक तरीके से एक्सेसिबल हो गया। तो ये तरीका है कि हर चीज़ को वो बजाते खुद क्या है और उसको आप किस तरह तर्जुमा कर सकते हैं, ये चीज़ जो है ना लेकर चलनी चाहिए। देखिए एक ज़बान और एक जिसे कहना चाहिए कि लिटरेचर खुद एक कल्चर की पैदावार है, उस कल्चर से अलहदा तो नहीं है, उस कल्चर में जो कुछ है उस कल्चर में कॉन्सेप्ट्स भी घूम रहे हैं। अभी इन्होंने कहा मुझे याद मत आओ, हाँ तो मैं सोच रही थी कि अब आप देखिए मुझे याद मत आओ, इसमें एक जुमले में कितनी सारी चीज़ें हैं। एक तो ये कॉन्सेप्ट है कि याद आना एक ऐसा काम है जो कि ये सिर्फ वर्ब का इस्तेमाल नहीं है, ये कॉन्सेप्ट है। याद, एक शख्स है वो दूसरे को याद आने में, उसकी मेमोरी को एक्टिवेट करने में वो एक रोल खुद भी अदा कर रहा है, ठीक है ना। दिस इज़ अ कॉन्सेप्ट, इट्स अ फिलोसॉफिकल कॉन्सेप्ट जो एक मुआशरे के अंदर मौजूद है और चल रहा है। तो एक तो ये चीज़ है इसके अंदर। क्या दूसरे कल्चर में ये कॉन्सेप्ट मौजूद है? कहीं ना कहीं मौजूद होगा, किसी न किसी और फॉर्म में। तो आप यू अप्रोच दैट, और या तो फिर ये है कि जब ये शख्स, अगर लड़की कह रही है या लड़का कह रहा है मुझे याद मत आओ, वो एक्चुअली क्या कह रहा है? तो आप, वो एक्चुअली क्या कह रहा है? एक्चुअली वो कह रहा है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ या प्यार करती हूँ, एक तो ये कह रहा है, और दूसरे ये इसकी ये भी है कि मैं तुम्हें हर वक्त याद करता रहता हूँ। तो इसको किसी और तरीके से, देन यू जस्ट फॉरगेट अबाउट लिटरल ट्रांसलेशन, देन यू से द सेम थिंग इन अनदर वे। ये बात मैं बिल्कुल, एक बिल्कुल जो आपने बात कही कि ट्रांसलेशन इम्पॉसिबल नहीं है और हो सकती है, मेरे ख्याल से वो बात शायद अगर वकास ख्वाजा साहब मैं कुछ समझाऊँ तो आप, वॉज अ मोर थियोरेटिकल पॉइंट, यानी अब उसमें मैं इसको इससे लिंक करना चाहता था कि आपने जो जिक्र किया बार बार कि जो मजहबी किताबें हैं और या जो जो मिस्टिकल चीज़ें हैं उनका तर्जुमा, तो अब जिस तरह बाइबल का तर्जुमा है, अब उसमें अब एक सॉन्ग ऑफ सोलोमन की एक लाइन है अंग्रेज़ी में जो मैंने पढ़ी कि योर आइज़ आर लाइक टू डव्स, तो ये एक, अब उसको उर्दू में लिटरल तर्जुमा करें तो तुम्हारी आंखें दो फाख्ताओं जैसी हैं, तो ये नहीं चलता। तो हमारे जो असातिज़ा हैं जिन्होंने तर्जुमा किया ये कि तुम्हारी आंखें दो कबूतर हैं, तो आई मीन दिस वर्क्स वेरी ब्यूटीफुल इन उर्दू, बट अगर इसको हम वापस अंग्रेजी में लिटरली करें कि योर आइज़ आर टू पिजन्स, देन दैट साउंड्स रियली ऑफुल। तो लेकिन एक तरह से तो इम्पॉसिबिलिटी हो गई, लेकिन तर्जुमा भी हो गया, लेकिन इसमें इम्पॉसिबिलिटी भी आ गई। तो इस आई थिंक, और जो आपने सिमिलरली टावर ऑफ बेबल वाली बात की, उसमें भी यही एक वॉल्टर बेंजामिन एक थ्योरिस्ट हैं जिन्होंने उसको थ्योराइज करके यही कहा है कि ये जो बाइबल में है मिथ के टावर ऑफ बेबल में सारे एक ही जबान बोलते थे और खुदा ने जबानें बहुत सारी बिखरा दी, तो वो ये कहते हैं कि टास्क ऑफ द ट्रांसलेटर इज टू के टू कैप्चर द रियलिटी विच इज़ डिवाइडेड इन टू डिफरेंट लैंग्वेजेस, के एक हकीकत है जो मुख्तलिफ जबानों में तकसीम हो चुकी है, और तर्जुमा निगार का ये काम है कि उस हकीकत तक पहुँचे, और तर्जुमा इसलिए ज़रूरी है कि द आइडियल इज़ टू गो बैक टू द टावर ऑफ बेबल, जहाँ सारे इंसान एक ही जबान बोलें
और समझ सके। तो इस तभी हो सकता है ना अगर आप टावर ऑफ बेबल में यकीन रखते हो। यू नो इफ यू डोंट बिलीव इन द टावर ऑफ बेबल थ्योरी, इफ यू हैव अनदर लिंग्विस्टिक थ्योरी, यू हैव अ प्रॉब्लम, यू रन इनटू अ सीरियस प्रॉब्लम। एंड दैट इज व्हाई आई फील वी आर ऑल कॉट अप इन दिस सॉर्ट ऑफ लिटिल प्रिजन हाउस दैट वी हैव कंस्ट्रक्टेड फॉर आवरसेल्व्स दैट वी कॉल whatever, you know, our cultural values, our faith, whatever. I think we need to move past that. मैं इस जगह बात ये करना चाहता हूँ जो मसूद अशर साहब ने जिससे शुरू किया था, बड़ा अच्छा उन्होंने एक बड़ी अच्छी मिसाल दी थी कि एक ही टेक्स्ट के जब मुख्तलिफ तराजम हुए मुख्तलिफ ज़बानों में और उसको वापस उसके ओरिजिनल टेक्स्ट में ट्रांसलेट किया गया तो वो कोई और ही कहानी बन गई हुई थी। पहली तो आप ये बात सुने, इसका मतलब है कि नन ऑफ द ट्रांसलेशंस वर एक्चुअली एक्यूरेट ट्रांसलेशंस और एडिक्वेट ट्रांसलेशंस, फिर भी की गई इन द इंटरेस्ट ऑफ वट एवर यू नो वी कॉल्ड ब्रिज बिल्डिंग, वी मे कॉल इट बाई एनी अदर नेम, इट इज अ क्वेश्चन ऑफ हैविंग अफिनिटी वे वी डू नॉट नो द लैंग्वेज। इसके साथ ही एक और, इसके पैरेलली एक और बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है और अमेरिका में इसके बड़े एग्जाम्पल हैं, इंग्लैंड में भी, यूरोप में भी। एक ही नज़म को आपने 15 बार 30 बार मुख्तलिफ लोगों से तराजम कराए, आपने उसी तर्जमा निगार से 15 बार ट्रांसलेट करवाया और वो फ़र्क है, सारे तराजम फ़र्क हैं। ये कैसे हो सकता है? इसकी वही प्रॉब्लम है कि जो कॉनोटेशंस हैं वो डिलीवर करना दूसरी ज़ुबान में दूसरे कल्चर की, वो एक ऐसा टास्क है जो नहीं हो सकता क्योंकि वो उनकी उस एलूसिव फील्ड जो है वहाँ मौजूद ही नहीं है। आप उसको एक और तर्जमे के जरिए एक और तरीके से कह सकते हैं लेकिन वो मौजूद नहीं है। मैं इससे भी नहीं एग्री करता कि एक यूनिवर्सल रियलिटी है जिसको जी सारे एक्सप्रेस कर कहीं ना कहीं आपको मिल जाएंगे। अब मेरी बिलीफ नहीं, आई रिस्पेक्ट द बिलीफ ऑफ द अदर पर्सन हु बिलीव्स दिस, लेकिन मैं नहीं बिलीव करता एक यूनिवर्सल रियलिटी। मेरा ख्याल है बहुत सी छोटी छोटी रियलिटीज़ हैं वो हमने ज़बान के ज़रिए और अपने कल्चर्स के ज़रिए क्रिएट किए हैं, और ये छोटी छोटी रियलिटीज़ शेयर करना एक दूसरे के साथ, यही मोहब्बत है, यही प्यार है, यही अखुवत है, व्हाटएवर यू मे कॉल इट। तो अब इसके लिए अगर आप, इसलिए मैं कहता हूँ कि ये कभी इस फील्ड के अंदर, किसी भी फील्ड के अंदर जब आप एक दफ़ा जज्ब हो जाते हैं फिर आपको पता चलता है कि ये यहाँ ख़त्म नहीं होती है, तो बहुत गहरी फील्ड है, इसमें तो बहुत कुछ है। अभी हमने 2-3 मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यूज़ एक्सप्रेस किए हैं, दिस इज़ नॉट एवरीथिंग, दीज आर जस्ट प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यूज़। फाइनली एक मैं बात कहूँगा, जो आपने एक सवाल बड़ा अच्छा उठाया था कि अमेरिकन पब्लिशर्स क्यों नहीं पब्लिश करते हमें, ब्रिटिश पब्लिशर्स क्यों नहीं करते। वो इसलिए नहीं पब्लिश करते कि हमें तो यकीन है कि हमने तर्जमा बड़ा अच्छा कर दिया है, लेकिन उनको पता है कि ये जो, क्योंकि उनके पास बोर्ड ऑफ एडिटर्स भी बैठे हैं उनको देखने वाले, कि ये तर्जमा जो है हमारे रीडर्स जो हैं वो इसको कुछ अच्छे तरीके से रिसीव नहीं करेंगे, क्योंकि वो कहेंगे ये क्या हो गया, ये तो कोई बात नहीं बन रही, इसका कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं बन रहा। आपका रीडर जो है वो आपके टेक्स्ट को तभी समझेगा ना जब उस टेक्स्ट के कॉन्टेक्स्ट के साथ किसी तरीके से उसका ताल्लुक है। अगर उस कॉन्टेक्स्ट के साथ ताल्लुक ही नहीं है तो वो कहाँ से समझेगा, वैक्यूम में तो नहीं समझेगा। हाँ, आप अखबारी खबर की का तर्जमा कर सकते हैं, वो जरूर, क्योंकि उसके अंदर कॉनोटेशंस नहीं काउंट करती, वो तो ये आपने एक खबर देनी है कि ये हुआ भाई, ये फैक्चुअल बात। लेकिन अब अदब की बात करते हैं, उसमें तो लेयर्स एंड लेयर्स एंड लेयर्स ऑफ मीनिंग है, और कुछ कल्चरली डिटर्मिंड है और कुछ हैं जो ट्रांसलेट हो सकते हैं। तो हाउ डू यू मैनेज, पंस हैं एक अल्फाज के 5 मुख्तलिफ मानी हैं, तो आप शायद 2 डिलीवर कर सकें, 3 ना डिलीवर कर सकें। अंग्रेजी का एक लफ्ज़ आर यू एन रन 3 सिलेबल्स का लफ्ज़ है, उसके 70 मानी हैं, 70 डेफिनेशंस नहीं, 70 डिफरेंट मानी हैं। तो आप किसी टेक्स्ट को तर्जमा करते हुए अगर आपको सेंस नहीं है इस बात की और आपने क्या डिलीवर करना है, तो यू कैन मेक अ हैश ऑफ इट। थैंक यू। बस इस पे इसी से रिलेटेड एक आखिरी सवाल, जो आपने इसकी बात की कि तर्जुमा क्यों नहीं छपता, लेकिन मेरा ख्याल है कि जनरली अब अमरीका में जो द नंबर ऑफ परसेंटेज ऑफ पब्लिश्ड ट्रांसलेशन इज मच मच लेस एज कम्पेयर टू लेट्स से इन फ्रांस। फ्रांस में तकरीबन कोई जो जितनी किताबें छपती हैं उनमें बहुत ज़्यादा तर्जुमे होते हैं। एक वो उस पर भी खैर एक अभी नज़रिया है, लोग कहते हैं कि फ्रांस में पीपल आर मोर ओपन टू रीडिंग अबाउट अदर कल्चर्स, इन अमेरिका दैट माइट नॉट बी द केस। तो खैर इसको पाकिस्तान में ले आते हैं, और अनवार साहब से एक छोटा सा आप मुझे बताइएगा बात कि ये आप चूँकि इसमें एकेडेमिकली भी आपका इससे ताल्लुक है और पब्लिशिंग के हवाले से भी, क्योंकि आप इतनी किताबें छाप चुके हैं, तो यहाँ पर क्या इसकी पॉलिटिक्स है तर्जुमे की, कि यहाँ पर क्या इसको, क्योंकि जाहिर है अगर जो लोग उर्दू में तर्जुमा कर रहे हैं बहुत सारे लोग, तो उसके छपने के हवाले से और उसकी पॉलिटिक्स के हवाले से अगर कुछ बताएं, उसके बाद फिर हम कुछ सवाल। देखिए, पहले तो सीधी बात है कि हमारे यहाँ ये एक मुख्तलिफ जराइद रहे हैं, अदबी रसायल उनकी एक हैसियत थी, उन मुदीरों की हैसियत थी
अगर उन्होंने ऑर्गेनाइज तरीके से कुछ नंबर छापे, शाहिद अहमद देलवी को हम नहीं भूल सकते और लोगों को नहीं भूल सकते, ईश्वर बैठी है माह नौ में अदब लतीफ़ में, के तर्जमे को एक फिक्री तहरीक या फिक्री तहरीकों के मददगार के तौर पर, या पाकिस्तान में कोई ऐसी फिजा थी जिसमें बराह रास्त तख्लीककारों पर बंदिशें थी, तो फिर एक रास्ता ये भी था कि अच्छा जो लातिनी अमरीका में लिखा जा रहा है, जो फ़लस्तीन में लिखा जा रहा है, या मुजाहमत के हवाले से जो चीज़ें हैं तो वो तर्जमा हो जाएं, तो ये भी एक बहुत बड़ा काम है जिसको हम नज़रअंदाज नहीं करें। दूसरा है इदारे, इदारों में से मैं कहूँगा कि लोक विरसा ने एक बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि जब हम एक कल्चर से दूसरे कल्चर की बात करते हैं तो बसा औकात एक कल्चर के अंदर ही रहने वाले लोग अपनी ही तारीख के बारे में मुख्तलिफ तसव्वुरात की वजह से, या इस्टेब्लिशमेंट के एक मखसूस तसव्वुर तारीख और तसव्वुर तहजीब से हटकर अपने ही लोगों के बारे में वो जानने की ख्वाहिश रखते हों कि ये क्यों ऐसा है, कि ये क्यों लोग अभी तक फलां फलां शायर को या फलां फलां आदमी को, फलां इलाके के आदमी को, या वहाँ की लोक कहानियों में बाकी सारे पाकिस्तान के, या जो पाकिस्तान के लोग बाद जो वाबस्ता हैं कुछ तहजीबी मराके से, वहाँ की लोक कहानियों की बुनियादी साख्त में फ़र्क क्या है। तो उसमें एक काम हुआ, फिर अफराद आ जाते हैं और लोग हैं, और उनका एक, मैं समझता हूँ कि ये ठीक है कि शुरू शुरू में एहसास हुआ भी फ़लाँ ने नाकिस तर्जमा कर दिया, फ़लाँ ने किया, अभी बल्कि एक इदारे में खुद मैंने अमृतिया सैन का एक तर्जुमा करवाया था, मशल का जब आया तो मुझे खुद एहसास हुआ कि हमारे यहाँ जो तर्जमा किया वो बहुत मुश्किल। तो इसलिए चीज़ें हैं, पजीराई है उनको, और ख़ास तौर पर अब तो नोबल लारिएट और इस तरह की चीज़ों में लोगों की एक दिलचस्पी है और वो तर्जमे पढ़े जा रहे हैं। अनवर साहब शुक्रिया, मैं मिखल, हमारे पास शायद एक या दो सवालों का वक्त है, सवालात बहुत सारे हैं, चलिए आप पूछ लीजिए पहला। अनवर साहब की बात यहाँ पर मैं आगे बढ़ाते हुए कहूँगी कि एक इदारा है यहाँ पर जिसका नाम है मुक्तदरा, 20 साल पहले बना था, खासा उसका नाम ऐसा था कि जो हज़म होना बड़ा मुश्किल था, और जब तक कि वो हज़म हुआ और लोगों को पता चला उस वक्त तक उसका नाम बदल दिया गया और उसका नाम हो गया इदारा फ़रोग़ कौमी ज़बान, जो पहले से शायद सिलसिला चल रहा था लेकिन अनवर साहब जब गद्दी नशीन थे उस वक्त उसे राइज किया गया, और आज तक उसका नाम ये पता नहीं है क्योंकि अभी पिछले उसमें भी इत्तेफाक से मुक्तदरा कहा गया। अगर आप सवाल कुछ जी, सवाल मेरा यही है कि वो इदारा एक ऐसा इदारा था कि जहाँ तर्जुमे होते थे और तर्जुमे करवाए जाते थे, लेकिन जो वो तर्जुमे होकर आते थे वो इतने सकील कि वो आम फहम नहीं थे, जिसकी वजह से हमें दूसरी जगह जाना पड़ता था। ज़ाती तौर पर अनवर साहब ने एक दफ़ा दिलचस्पी ली, और कुछ क्योंकि यहाँ बात हो रही है तर्जुमे की, सिर्फ अदबी तर्जुमों की बात नहीं मैं कर रही इस वक्त, ये तो जाहिर है बहुत ही मुश्किल बात है, तख्लीकी है, लेकिन साइंसी कुछ तर्जुमे कुछ इदारों से आए और इनके पास भेजे गए, इन्होंने ज़ाती दिलचस्पी ली, सब कुछ किया। तो आप मुझे ये बताइए कि ये हमारे ये इदारे जो हुकूमत के इदारे हैं और बहुत बड़े बड़े इदारे हैं, और वो मट्टी गारे के तो बने में हैं 20 साल से और 22 साल से, लेकिन वो बज रहे हैं और बेआवाज़ हैं, तो हम लोगों को इस वक्त इससे नशिस्त से ये फ़ायदा भी उठाना चाहिए कि हम कोशिश करें कि इदारा फ़रोग कौमी ज़बान और अकादमी और नेशनल लाइब्रेरी जो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है इनको नीलाम कर दें, बराए मेहरबानी। शुक्रिया। बहरहाल एक सवाल हम एक दो और ले लेते हैं, उसके बाद फिर एक सवाल और आप। मैंने ये किताब एक लिखी हैंड बुक ऑफ फंक्शनल इंग्लिश, तो उसमें तराजम भी थे अंग्रेजी फ्रेजेस के, सेंटेंसेस के, तो अब उसमें जो है मतलब हाइपोथेटिकल क्वेश्चन या सीज मेंटेलिटी, तो बेशुमार लोगों से मैंने पूछा, कोई भी कोई मुत्तफिका फैसला नहीं होता कि भाई इसका क्या तर्जुमा होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। इवन ओकरा एक लफ्ज़ है भिंडी जिसको कहते हैं, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में आप देखें उसने सिवाय भिंडी के, ऑक्सफोर्ड की जो उर्दू डिक्शनरी है इतनी लंबी डेफिनेशन दे दी है कि आपको कुछ समझ नहीं आता कि कौन सी सब्जी है ये। तो इस तरह का कुछ काम क्या हुआ है, कुछ स्टैंडर्ड ट्रांसलेशंस हो, कुछ इस तरह की फ्रेज जैसे बॉडी लैंग्वेज है। ठीक, शुक्रिया बहुत शुक्रिया। बस एक सवाल और है, ये आप नीली शर्ट में जो पीछे साहब हैं,
بس اس کے بعد پھر میں معذرت چاہتا ہوں, بہت سارے سوالات اور ہیں لیکن میرے خیال سے پینل کے بعد وقت ختم ہونے کو ہے, اس کے بعد پھر ایک تو سوال ہے اور ایک انفارمیشن مجھے دینی ہے کیونکہ یہاں ٹرانسلیشن اسٹڈیز کا ذکر ہو رہا ہے. مختصر وہ بہت ضروری ہے, وہ ضروری ہے اس لیے کہ میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں ایک فل فلیج ڈپارٹمنٹ بنایا جس کا نام ڈپارٹمنٹ آف ٹرانسلیشن انٹرپریٹیشن ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک پورا درج ترجمہ بنا بھی 2013 میں, اور یہ اب ہم ایم ایس اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں ٹرانسلیشن اسٹڈیز میں. سوال میرا سمپل سا ہے کہ ہاں جو گفتگو ہوئی ہے, مجھے جو احساس ہوا ہے ٹرانسلیشن اسٹڈی کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے کہ وہ سارا ادبی ترجمے پر اس کا فوکس زیادہ رہا یا تصوف یا مذہبی تراجم پہ, جبکہ جب ہم ٹرانسلیشن اسٹڈیز کی بات کرتے ہیں تو اس کی تو یہ انٹر ڈسپلنری ایک ایریا آف اسٹڈی ہے, اس کے تو اتنی ڈائمینشنز ہیں جس میں لیگل ٹرانسلیشن آتی ہے, جس میں ایون جو مشین ٹرانسلیشن ہے ٹیکنالوجی کے ساتھ اس کا تعلق بہت زیادہ ہے, اور جو پیچھے ڈرائیونگ فورس ہے نا اس سارے کے, یعنی یہاں بہت سارے پرابلمس کا ذکر ہوا, امپاسبلٹی کا ذکر ہوا آف ٹرانسلیشن آف کورس, اور اس میں بہت ساری تھیوریز ہیں, ڈاکٹر صاحب نے اس کا ذکر بھی کیا. میرا سوال یہ ہے کہ اس یہ جو ہم گفتگو کرتے ہیں یہ شاید اس کا تو ٹھیک ہے کہ جو ایکسپیرینسز اس کو ہم شیئر کر رہے ہیں, لیکن جو ٹرانسلیشن اسٹڈیز کا سبق ہے بنیادی وہ یہ ہے کہ کسی سوال کو بھی آپ لیں تو اس کو ایک ریسرچ کوشچن بنائیں اور اس کے پیچھے ایک ریسرچ میتھڈالوجی ہو جس کی بنیاد پر پھر آپ اس کی طرف بڑھیں. ویسٹ کا ذکر ہوا جہاں پہ آج 6-7 دہائیوں سے یہ سارا کام جو ہے نا وہ ہو رہا ہے. سوال آپ کائنڈلی بالکل, میرا سوال یہ ہے, سوال یہی ہے نا کہ جو پیچھے ڈرائیونگ فورس ہے ریسرچ میتھڈالوجی کی جو ٹرانسلیشن اسٹڈیز کو اصل میں آگے بڑھاتی ہے, اور جتنے یہاں پہ سوالات سامنے آ رہے ہیں ان کو جس طرح سے کرتی ہے اس کے بارے میں اگر کوئی پینل. اچھا بہت شکریہ. میں خیال اب ہم اب تین سوال تھے, اگر کوئی آپ میں سے جواب دینا چاہے. شمسہ صاحبہ نے تو ایک اشارہ کیا جس پہ ظاہر ہے ہم سب کا بس نہیں ہے کہ جو ادارے جن سے وابستہ تھی فہمیدہ ریاض وہ لغت بورڈ اس پہ کیوں نہیں ہے یا وہ باقی اداروں کو کیوں, تو یہ تو ایک تھوڑا سا ہمیں ایک ہے کہ بھئی رائے عامہ اور بہت سارے لکھنے والے جن کی بات سنی جاتی وہ ان کو بھی اس طرف توجہ دینی چاہیے کہ جو ادارے بعض اس طرح کے مقاصد کے لیے بنائے گئے وہ ان کو اچھی ایک لوگ بھی میسر آئیں اور فنڈ بھی موجود ہوں اور وہ اپنا کام کر سکے, غالباً یہ وہ کہہ رہی. باقی وہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ اس کے ساتھ مل کر جو جو ایسے ادارے ہیں جو وہ بھی مل سکیں, تخلیق کار بھی اس میں رہنمائی دیں. جی جی بقاسا جی ہاں, وہ ریسرچ میتھڈالوجی کی بات آئی تھنک بہت ضروری بات ہے, بیکاز اور یہ بھی بات صحیح ہے کہ سارا جو ٹرانسلیشن اسٹڈیز ہے ہم نے ایمفیسس لٹریچر پہ کیا, یا کم از کم میں نے کیا اور سمجھا یہ, کیونکہ میرے خیال میں یہ لٹری کانفرنس ہے اس لیے یا لٹری فیسٹیول ہے اس لیے, لیکن یہ تو بہت بڑی فیلڈ ہے, اس میں ہر قسم کے تراجم ہیں اور انٹر ڈسپلنری تراجم ہیں سب کچھ. ضروری بات یہ ہے کہ میتھڈالوجی کی جو آپ نے کہا وہ تبھی ہو سکتی ہے جب کہ آپ ایکسپرٹس ڈیولپ کریں. ہر انسان ٹرانسلیشن کرنے کے لیے تو تیار ہو جاتا ہے, ذرا سی زبان آ جاتی ہے تو اب ترجمہ کرنا ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ ترجمے کو اسیس کرنے کے لیے آپ کے پاس آبجیکٹیو کرائیٹیریا کیا ہے, وہ ایک کون دیکھے گا اس کو, کون اس کو اسیس کرے گا, وہ ایکسپرٹس کہاں ہیں. تو ہماری یونیورسٹیز نے پروڈیوس کی ہے وہ, آئی ایم سوری نہیں. اگر ہمیں اس بات پہ کوئی ندامت نہیں ہوتی کہ ہمیں پنجابی اور سندھی شاعری پڑھنے کے لیے پہلے ان کے انگریزی تراجم پڑھنے پڑتے ہیں, پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سندھی شاعری کیا ہے, پشتو شاعری کیا ہے, پنجابی شاعری کی, تو یہ تو بڑے افسوس کی بات ہے. ہم تو بالکل ہی اپنے ماخذ سے ٹوٹ چکے ہیں اور ایک زبان کو پریولیج کرتے ہیں اور اسی میں ون وے ٹریفک ہے جی, سارے انگریزی میں تراجم کریں یا کسی اور زبان کو پریولیج کرتے ہیں. سو یہ انٹر لنگوسٹک ٹرانسلیشن جو ہیں یہ بھی تو ہونی چاہیے نا, اور بہت زیادہ ہونی چاہیے, اور انگریزی سے, فرینچ سے, اسپینش سے, جرمن سے, سب زبانوں سے, عربک سے, ایون پرشین سے بھی اردو میں, پنجابی میں, سندھی میں اور ان زبانوں میں ہونی چاہیے, تو تبھی یہ فلرش کریں گے نا. ہم نے بھی تو اپنا تشخص ڈھونڈنا ہے, کیا ہے کہ ہم نے صرف اپنے آپ کو کلونز بنانا ہے بائی یورپین کلونز یا انگریزوں کے کلونز یا امریکن کے کلونز. دیٹس مائی رسپانس. بہت شکریہ جی, وقت ختم ہو گیا ہے. آپ تینوں کا, وقاص صاحب, فہمیدہ ریاض صاحبہ اور نوار صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, اور آپ لوگوں کا بھی شکریہ کہ آپ آئے. خدا حافظ.